बटुक भैरव चालीसा। दोहा। विश्वनाथ को सुमिर मन धर गणेश का ध्यान। भैरव चालीसा रचू कृपा करहु भगवान। बटुकनाथ भैरव भजू श्री काली के लाल। छीतरमल पर कर कृपा काशी के कुतवाल। चौपाई। जय जय श्रीकाली के लाला। रहो दास पर सदा दयाला। भैरव भीषण भीम कपाली। क्रोधवंत लोचन में लाली। कर त्रिशूल है कठिन कराला। गल में प्रभु मुंडन की माला। कृष्ण रूप तन वर्ण विशाला। पीकर मद रहता मतवाला। रुद्र बटुक भक्तन के संगी। प्रेतनाथ भूतेश भुजंगी। त्रैलतेश है नाम तुम्हारा। चक्रतुंड अमरेश प्यारा। शेखर चंद्र कपाल बिराजे। स्वान सवारी पै प्रभु गाजे। शिव नकुलेश चंड हो स्वामी। बैजनाथ प्रभु नमो नमामि। अश्वनाथ क्रोधेश बखाने। भैरव काल जगत ने जाने। गायत्री कहें निमिष दिगंबर। जगन्नाथ उन्नत आडंबर। क्षेत्रपाल दसपाण कहाए। मंजुल उमानंद कहलाए। चक्रनाथ भक्तन हितकारी। कहें त्र्यंबक सब नर नारी। संहारक सुनन तव नामा। करहु भक्त के पूर्ण कामा। नाथ पिशाचन के हो प्यारे। संकट मेठु सकल हमारे। कृत्यायु सुंदर आनंदा। भक्त जनन के काठू फंदा। कारण लंब आप भय भंजन। नमोनाथ जय जन्मन रंजन। हो तुम देव त्रिलोचन नाथा। भक्त चरण में नावत माथा। त्वं अष्टांग रुद्र के लाला। महाकाल कालों के काला। ताप विमोचन अरि दल नासा। भाल चंद्रमा करही प्रकाशा। श्वेत काल अरु लाल शरीरा। मस्तक मुकुट शीश पर चीरा। काली के लाला बलधारी। कहाँ तक शोभा कहूँ तुम्हारी। शंकर के अवतार कृपाला। रहो चकाचक पी मत प्याला। शंकर के अवतार कृपाला। बटुक नाथ चटक दिखलाओ। रवि के दिन जन भोग लगावे। धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे। दर्शन करके भक्त सिहावे। दारुड़ा की धार पिलावे। मठ में सुंदर लटकत झावा। सिद्ध कार्य कर भैरो बाबा। नाथ आपका यश नहीं थोड़ा। कर में सुभग सुशोभित कोड़ा। कटी घूंघरा सुरीले बाजत। कंचनमय सिंहासन राजत। नर नारी सब तुमको ध्यावहें। मनवांछित इच्छाफल पावहें। भोपा है आपके पुजारी। करे आरती सेवा भारी। भैरव भात आपका गाओ। बार बार पद शीश नवाऊं। आप ही वारे छीजन धाये। ऐलादी ने रूदन मचाए। बहन त्यागी भाई कहाँ जावे। तो बिन को मोही भात पिन्हावे। रोए बटुक नाथ करुणा कर। गए हिवारे में तुम जाकर। दुखित भई ऐलादी बाला। तब हर का सिंहासन हाला। समय व्याह का जिस दिन आया। प्रभु ने तुमको तुरंत पठाया। विष्णु कहीं मत विलंब लगाओ। 3 दिवस को भैरव जाओ। दल पठान संग लेकर धाया। ऐलादी को भात पिन्हाया। पूरन आस बहन की कीनी। सुर्ख चुंदरी सिरधर दीनी। भात भेरा लौटे गुण ग्रामी। नमो नमामि अंतर्यामी। दोहा। जय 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 भैरव बटुक स्वामी संकटटार। कृपा दास पर कीजिए शंकर के अवतार। जो यह चालीसा पढ़े प्रेम सहित सदबार। उस घर सर्वानंद हो वैभव बने अपार।